Hello dear students, this is your teacher Sachin Khurana, and today for IED we will start with chapter 10, that is comparative development experiences of India and its neighbors. Ab bete, here we'll go by the routine life, that is we see, we observe, we follow. Iska matlab kya hai ke hum apne neighbors ko observe karte hain, hum unki success ko dekhte hain, accomplishments ko dekhte hain, aur we try to imitate the same path or target. Likewise, जो ग्लोबलाइज्ड वर्क है उसके अंदर ज्योग्राफिकल बाउंड्रीज जो है वो धीरे धीरे मीनिंगलेस होती जा रही हैं, और हम डेवलपमेंट स्ट्रेटजीज जो भी हमारे नेबर्स परस्यू करते हैं हम भी उसको परस्यू करने की कोशिश करते हैं. इन दिस चैप्टर विल टॉक ऑफ इंडिया, पाकिस्तान एंड चाइनाज डेवलपमेंटल एक्सपीरियंस एंड स्ट्रेटजीज अडॉप्टेड बाय देम. अब हम कहते हैं व्हाई इट इज इंपॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड द नेबरिंग कंट्रीज, राइट? अगर हम पिछले दो डेकेड्स की बात करें, दैट इज 20 इयर्स, द इकोनॉमिक ट्रांसफॉर्मेशन दैट इज टेकिंग प्लेस इन डिफरेंट कंट्रीज अक्रॉस द वर्ल्ड पार्टली बिकॉज ऑफ ग्लोबलाइजेशन, उसके शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म दोनों इम्प्लीकेशंस हैं. फॉर एग्जांपल इंडिया के ऊपर भी नेशंस ने हमेशा ट्राई किया है टू अडॉप्ट वेरियस मीन्स विच विल स्ट्रेंथन देयर ओन डोमेस्टिक इकोनॉमीज. टू दिस इफेक्ट बहुत सारे रीजनल और ग्लोबल इकोनॉमिक ग्रुपिंग्स बनी हैं, लाइक SAARC, European Union, ASEAN, G8, G20 and BRICS. In the unfolding process of globalization, this is particularly considered essential by developing countries as they face competition, or wo competition two phase hota hai, like from developed nations and also amongst themselves. So developing countries ka aapas mein bhi competition hai aur unko developed nations bhi competition provide kar rahe hain. बेटा यू कैन पॉज डाउन द वीडियो एंड रीड दिस फोकस पॉइंट वेरी केयरफुली. नाउ लेट अस डिस्कस द सिमिलैरिटीज इन डेवलपमेंटल स्ट्रेटजीज ऑफ इंडिया, पाकिस्तान एंड चाइना. तीनों कंट्रीज ने नियरली सेम टाइम पे अपने डेवलपमेंटल पाथ को चूज किया था. इंडिया और पाकिस्तान इंडिपेंडेंट हुए थे 1947 में, बट पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना वॉज एस्टेब्लिश्ड इन 1949. इन अ स्पीच एट दैट टाइम जवाहरलाल नेहरू जी ने क्या कहा, the new and revolutionary changes in China and India, even though they differ in content, symbolize the new spirit of Asia and new vitality which is finding expression in the countries in Asia. Second, all the three countries had started planning their development strategies in a similar way. India ne announced kiya tha first 5-year plan 1951-1956 mein, aur until 2017 isko follow kiya gaya tha baad mein. This was replaced by Niti Aayog. पाकिस्तान ने अनाउंस किया था फर्स्ट 5-year प्लान विच इज नाउ कॉल्ड द मीडियम टर्म डेवलपमेंट प्लान इन 1956. तो इंडिया ने अनाउंस किया था 1951 में और पाकिस्तान हैड अनाउंस्ड इट इन 1956. सिंस 2013 पाकिस्तान जो है अब 11th 5-year प्लान पे चल रहा है. चाइना ने अनाउंस किया था 1953 में. चाइना इज नॉट नाउ वर्किंग ऑन 13th 5-year प्लान. इंडिया और पाकिस्तान दे अडॉप्टेड द सिमिलर स्ट्रेटजीज such as creating large public sector and raising public expenditure on social development. Till 1980s, all the three countries had similar growth rate and per capita income. So, unka growth rate kya tha? Almost similar tha. Kab tak? 1980s tak. Now, let us discuss the developmental path of China. Yeah, let us trace the historical path of development policies in China. China, after the establishment of People Republic of China in 1949 under one party rule, hum usko communist culture bhi bolte hain, all critical sectors of the economy, enterprises and lands owned and operated by individuals were brought under government control. Ab pehla hum baat kar rahe hain yahan pe the great leap forward campaign, GLF campaign bolte hain usko. Isme jo focus tha, the very first was industrialization. This was initiated in 1958 aimed at industrializing the country on a massive scale. People were encouraged to set up industries in their backyards, laghu udyog jaise hum bolte hain. Second was the commune system. In rural areas, communes were started. Under this, people collectively cultivated lands, and in 1958 there were 26,000 communes covering almost all the farm population. To hamare paas do catchphrases kya the, industrialization, and the other was commune system.
problems during the GLF campaign. A severe drought caused havoc in China, killing about 30 million people. 3 crore log takriban mar gaye. When Russia had conflicts with China, it drew its professionals who had earlier been sent to China to help in the industrialization process. So, two problems aayi hame GLF ke dauran. Ek drought aur dusra Russia ne apne sare professionals ko wapas bula liya tha. Next comes the Great Proletarian Cultural Revolution. इसका टाइम पीरियड था 1966 से 1976. In 1965, Mao introduced the Great Proletarian Cultural Revolution, under which students and professionals were sent to work and learn from the countryside. देश के हर कोने में professionals और students को भेजा गया ताकि वो technical education पे focus कर पाए. Now let us talk of the two phases in which the reforms took place in China. बात करते हैं जो प्रेजेंट डे फास्ट इंडस्ट्रियल ग्रोथ इन चाइना है कैन बी ट्रेस्ड बैक टू द रिफॉर्म्स इंट्रोड्यूस्ड इन 1978. तो चाइना ने रिफॉर्म्स जो है वो इंट्रोड्यूस किए थे फेजेस में. अब वो फेजेस क्या थे? पहला आ गया बेटे इनिशियल फेज एंड द सेकंड इज लेटर फेज. इनिशियल फेज में क्या था? रिफॉर्म्स वर इनिशिएटेड इन एग्रीकल्चर, फॉरेन ट्रेड एंड इन्वेस्टमेंट सेक्टर. राइट. In agriculture, for instance, commune lands were divided into small plots, which were allocated for use, not ownership, to individual households. Ownership nahi, use karne ke liye allot kiye gaye. They were allowed to keep all income from the land after paying stipulated taxes. Second aaya later phase. Ab later phase mein kya tha? Reforms were initiated in the industrial sector. Private sector firms in general and township and village enterprises. That is those enterprises which are owned and operated by local collectives in particular were allowed to produce goods. Right. Private sector firms ko ye allow kiya gaya. At this stage, enterprise owned by government known as state owned enterprises SOEs, which we in India called public sector enterprises, were made to face competition, and the reform process also involved dual pricing. It means fixing the prices in two ways. Ab wo kya ways the? Farmers and industrial units were required to buy and sell fixed quantities of input and output on the basis of price fixed by the government, or jo baki ka tha they were purchased and sold at the market price. Right. To farmer aur industrial units jo hain unka kya tha, jo input output the wo kaun decide kar raha tha price? Government. Aur baki sabka market price. Let us discuss the development path of Pakistan. While looking at various economic policies that Pakistan adopted, you will notice many similarities with India. Pakistan ne bhi mixed economy follow ki thi aur late 1950s-60s mein unhone regulated policies framework jo hai for import substitution based industrialization adopt kiya. Ab policy ne combine ki do cheeze. The very first, tariff protection from manufacturing of consumer goods along with direct import controls on competing imports. The introduction of green revolution isne lead kiya do cheezon ko. The very first was mechanization and increase in public investment in infrastructure in select areas, which finally led to a rise in the production of food grains. Aur isse hamara agrarian structure jo hai wo dramatically Pakistan ka change ho gaya. In 1970s, nationalization of capital goods industries took place. Pakistan then shifted its policy orientation in the late 1970s and 1980s, when the major thrust areas were kaun se denationalization and encouragement of private sector. Repeat kar raha hu, denationalization and encouragement of private sector. During this period, Pakistan also received financial support from kahan se? Do jagahon se. एक तो वेस्टर्न नेशंस और दूसरा जो उनके रेमिटेंसेस आ रहे थे उन लोगों से जो उनके एमिग्रेंट्स विच वर वर्किंग इन मिडल ईस्ट. इससे कंट्री को मौका मिला टू स्टिमुलेट देयर इकोनॉमिक ग्रोथ. नाउ लेट अस कंपेयर द डेवलपमेंटल इंडिकेटर्स ऑफ इंडिया, चाइना एंड पाकिस्तान. अब यहां पे हमारे पास तीन कॉम्पोनेंट्स है. द वेरी फर्स्ट इज डेमोग्राफिक इंडिकेटर्स, second is GDP and sectors,
जिसके अंदर हम बात करेंगे टोटल शेयर ऑफ एम्प्लॉयमेंट एंड जीडीपी, सेकंड ट्रेंड्स इन आउटपुट ग्रोथ, और थर्ड है इंडिकेटर्स ऑफ ह्यूमन डेवलपमेंट। सो फर्स्ट वील टॉक ऑफ डेमोग्राफिक इंडिकेटर्स। अब हम देखते हैं जी एस्टिमेटेड पॉपुलेशन कितनी है इन मिलियंस, एनुअल ग्रोथ रेट ऑफ पॉपुलेशन, डेंसिटी पर स्क्वायर किलोमीटर, सेक्स रेशियो, फर्टिलिटी रेट एंड अर्बनाइजेशन। बेटे फॉर लेटेस्ट डाटा काइंडली रेफर टू बुक बाय एनसीईआरटी। ये सारा डाटा बेटा आपको एक बार रीड करना है, मेजर मेजर आपको मालूम होने चाहिए पॉइंट, सारे एग्जैक्टली याद ना भी हो तो भी कोई इशू नहीं है। क्लियर है जी, ये सारा डाटा आपको याद करना है, यू कैन पॉज द वीडियो एंड नोट इट डाउन। सेकेंड इज जीडीपी एंड सेक्टर्स। लेटेस्ट डेटा के लिए प्लीज रेफर टू एनसीईआरटी, ये सारा डेटा बेटा आपको याद करना है। चाइना का 1980-90 के बीच डबल डिजिट ग्रोथ था इन जीडीपी, ये सब डेटा आपको याद करना है बेटा ईयर वाइज। अब बात करेंगे सेक्टोरल शेयर इन एम्प्लॉयमेंट एंड जीडीपी एंड ट्रेंड्स इन आउटपुट ग्रोथ इन डिफरेंट सेक्टर्स। ये वाला डेटा आपको याद करना है बेटे, लेटेस्ट आप एनसीईआरटी से देख सकते हैं। You can pause down the video and read all this data. आपको बेटा टेबल जो है वो एग्जामिनेशन में एनालिसिस के लिए आ सकते हैं, और ये जो एक्सप्लेनेशन है इसी तरीके से आपको एनालिसिस लिखना है पेपर में। You can pause down the video and read this. सारा data याद करना है बेटा। Now is indicators of human development. यहाँ पे फिर से एक टेबल देख रहे हैं, डेटा है हमारे पास। अब इस डेटा में हम देखेंगे बेटे कि हमारे पास कौन कौन से इंडिकेटर्स हैं, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स, लाइफ एक्सपेक्टेंसी एट बर्थ, मीन ईयर्स ऑफ स्कूलिंग, जीडीपी पर कैपिटा, पीपल बिलो पॉवर्टी लाइन, इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट, मैटरनल मोर्टेलिटी रेट, पॉपुलेशन यूजिंग इम्प्रूव्ड सैनिटेशन, पॉपुलेशन विद सस्टेनेबल एक्सेस टू इम्प्रूव्ड वाटर सोर्स एंड परसेंटेज ऑफ अंडर नरिश्ड चिल्ड्रन। ये बेटा मैंने आपको यहाँ पे ये रैंक्स लिख के दिए हैं कि किसका रैंक वन है और किसका रैंक टू है, ठीक है जी। ये रैंक्स आपको ध्यान रखने हैं। चाइना जो है वो मेजरली सभी एरियाज में सिर्फ मीन ईयर्स ऑफ स्कूलिंग छोड़ के नंबर वन रैंकिंग में है इन कंपेरिजन टू चाइना एंड सॉरी इंडिया एंड पाकिस्तान, राइट। ये आपको डेटा बेटा याद करना है। अब हम करेंगे क्वार्ट्स बेस्ड क्वेश्चन। द प्रोपोर्शन ऑफ पीपल बिलो द इंटरनेशनल पॉवर्टी रेट ऑफ $3.20 अ डे। इंडिया हैज द लार्जेस्ट शेयर ऑफ पुअर अमंग द थ्री कंट्रीज। देखिए इसका आंसर क्या है। इन डीलिंग विद और मेकिंग जजमेंट्स ऑन सच क्वेश्चंस, हाउएवर वी शुड ऑल्सो नोट अ प्रॉब्लम व्हाइल यूजिंग द एचडीआई गिवन अबव विद कन्विक्शन। कि जो एचडीआई में प्रॉब्लम है उसके कन्विक्शन के साथ हमें नोटिस करना चाहिए कि एक्चुअल में प्रॉब्लम कहाँ है। This occurs because these are extremely important indicators, but these are not sufficient. Along with these, we also need what may be called as liberty indicators. अब देखते हैं ये क्या है। One such indicator has actually been added as a measure of extent of democratic participation in social and economic and political decision making. लेकिन इसको कोई भी extra weight नहीं दिया गया है। Example, the extent of constitutional protection given to rights of citizens or extent of constitutional protection of the independence of judiciary and the rule of law, इसको अभी तक इंट्रोड्यूस नहीं किया गया। तो हम बोलेंगे जो भी हम HDI कंस्ट्रक्ट कर रहे हैं वो या तो इनकम्प्लीट है या जो उसकी यूजफुलनेस है वो क्या है, लिमिटेड है। बेटे फोकस पॉइंट आपको ध्यान से पढ़ने हैं, डेटा याद करना है। लेटेस्ट के लिए आप NCERT प्लीज फॉलो कीजिए। अब हम अप्रेज करेंगे डेवलपमेंटल स्ट्रेटजीज ऑफ नेबर्स ऑफ इंडिया, दैट इज चाइना एंड पाकिस्तान, राइट। इट इज कॉमन टू फाइंड डेवलपमेंटल स्ट्रेटजीज ऑफ अ कंट्री एज अ मॉडल टू अदर्स। अब इसमें बात करते हैं लेसन्स की एंड गाइडेंस फ्रॉम देयर ओन डेवलपमेंट, राइट। इट इज पर्टिकुलरली एविडेंट दैट आफ्टर द इंट्रोडक्शन ऑफ द रिफॉर्म प्रोसेस इन डिफरेंट पार्ट्स ऑफ द वर्ल्ड, इन ऑर्डर टू लर्न फ्रॉम इकोनॉमिक परफॉर्मेंस ऑफ आवर नेबरिंग कंट्रीज, इट इज नेसेसरी टू हैव एन अंडरस्टैंडिंग ऑफ द रूट्स of their successes and failures, right? It is also necessary to distinguish between, ab kisse distinguish karna hai, and contrast
द डिफरेंट फेजेस ऑफ देयर स्ट्रेटजीज। आइए इसकी असेसमेंट करते हैं। हम कह रहे हैं कि इनिशिएशन ऑलमोस्ट सेम टाइम पे हुआ था। रिफॉर्म्स जो चाइना में है दे वर इंट्रोड्यूस्ड इन 1978, पाकिस्तान में 1988 और इंडिया में 1991। टिल द लेट 1970s ऑल ऑफ देम वर मेंटेनिंग द सेम लेवल ऑफ लो डेवलपमेंट, लेकिन लास्ट थ्री डेकेड में इंप्रूव हुआ है। येट लास्ट थ्री इयर्स मेनी मैक्रो इंडिकेटर्स बिगैन शोइंग पॉजिटिव एंड हायर ग्रोथ रेट्स रिफ्लेक्टिंग द इकोनॉमिक रिकवरी। अब देखते हैं असेसमेंट प्री रिफॉर्म और पोस्ट रिफॉर्म पीरियड्स में। अब देखेंगे पहले चाइना का प्री रिफॉर्म पीरियड में फेलियर्स। व्हाई डिड चाइना इंट्रोड्यूस स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स इन 1978? चाइना डिड नॉट हैव एनी कंपल्शन टू इंट्रोड्यूस रिफॉर्म्स एज डिक्टेटेड बाय द वर्ल्ड बैंक एंड इंटरनेशनल मॉनिटरी फंड टू इंडिया एंड पाकिस्तान। अब द न्यू इसका आंसर क्या है देखिए। द न्यू लीडरशिप एट द टाइम इन चाइना वॉज नॉट हैप्पी विद द स्लो पेस ऑफ ग्रोथ and lack of modernization in the Chinese economy under the Mao's rule. अब features of Mao's rule क्या थे या जो उनका vision था? पहला था decentralization, self-sufficiency, shunning of foreign technology, and capital had failed, right? Despite extensive land reforms, collectivization, the GLF, that is the Great Leap Forward campaign, failed हो गया था। और जो हमारा पर कैपिटा ग्रेन आउटपुट था इट वॉज सेम एज इट वॉज इन द मिड 1950s। चाइना द लैक ऑफ कैपिटल फ्रीडम एंड इट्स इंप्लीकेशंस फॉर ह्यूमन राइट्स आर मेजर कंसर्न्स। अब बात करेंगे प्री रिफॉर्म पीरियड की। पब्लिक इंटरवेंशन इन प्रोवाइडिंग सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर इवन प्रायर टू रिफॉर्म्स हैज ब्रॉट अबाउट पॉजिटिव रिजल्ट्स इन द ह्यूमन डेवलपमेंट इंडिकेटर्स इन चाइना। अब यहाँ पे बेटे हम पॉपुलेशन की भी अगर बात करें डेमोग्राफिक फैक्टर्स में तो वन चाइल्ड नॉर्म उनको बनाना पड़ा चाइना को टू कंट्रोल पॉपुलेशन, लेकिन सेकंड चाइल्ड की इच्छुकता क्योंकि सन प्रेफरेंस थी इसलिए की जाती थी। पोस्ट रिफॉर्म पीरियड आफ्टर 1978 इसमें हमारे पास क्या क्या सक्सेस थी। इट वॉज फाउंड आउट दैट एस्टेब्लिशमेंट ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर इन द एरियाज ऑफ वॉट लेट टू इंप्रूवमेंट इन द सोशल एंड इकोनॉमिक इंडिकेटर्स लाइक एजुकेशन एंड हेल्थ, लैंड रिफॉर्म्स, लॉन्ग एग्जिस्टेंस ऑफ डिसेंट्रलाइज्ड प्लानिंग and existence of small enterprises had helped positively in improving the social and income indicators in the post-reform period. Before the introduction of reforms, there had already been massive extension of basic health services in the rural areas. Through the commune system, the process of implementation, there was a more equitable distribution of food grains. फिनोमिनल ग्रोथ की कंडीशंस बन गई। चाइना यूज द मार्केट सिस्टम विदाउट यूजिंग इट्स पॉलिटिकल कमिटमेंट एंड सक्सेसेड जीडीपी बढ़ाने में। चाइना हैज यूज द मार्केट मैकेनिज्म टू क्रिएट एडिशनल सोशल एंड इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज बाय रिटेनिंग कलेक्टिव ओनरशिप ऑफ लैंड एंड अलाउइंग इंडिविजुअल्स टू कल्टिवेट लैंड्स। चाइना हैज इंश्योर्ड सोशल सिक्योरिटी इन रूरल एरियाज। नेक्स्ट बात करेंगे बेटे पाकिस्तान की। प्री रिफॉर्म पीरियड के फेलियर हमने पहले भी डिस्कस किए हैं। जो पुअर थे 1960s तक दैट वर मोर देन 40% इन पाकिस्तान। मोस्ट फॉरेन एक्सचेंज अर्निंग्स केम फ्रॉम रेमिटेंसेस जो पाकिस्तानी मिडिल ईस्ट में थे। जो एक्सपोर्ट्स थे दे वर ऑफ हाईली वोलेटाइल नेचर। देयर वाज आल्सो ग्रोइंग डिपेंडेंस ऑन फॉरेन लोन्स एंड इंक्रीजिंग डिफिकल्टी इन पेइंग बैक। तो एक तरफ तो लोन नहीं मिल रहे और जो मिल रहे हैं उसको वापस नहीं कर पा रहे। नाउ वी विल टॉक ऑफ पोस्ट रिफॉर्म पीरियड 1988 के बाद के फेलियर्स की। स्कॉलर्स आर्ग्यू दैट इन पाकिस्तान द रिफॉर्म प्रोसेस लेड टू वर्सनिंग ऑफ ऑल द इकोनॉमिक इंडिकेटर्स। 1980s की बात करें तो ग्रोथ रेट ऑफ जीडीपी एंड सेक्टोरल कॉन्स्टिट्यूएंट्स हैव फॉलन इन 1990s। ये डेटा बेटा आपको याद करना सारा। अब जो री एमरजेंस ऑफ पॉवर्टी हुई उसमें क्या था, एग्रीकल्चर ग्रोथ एंड फूड सप्लाई सिचुएशन वर बेस्ड नॉट ऑन एन इंस्टीट्यूशनल प्रोसेस ऑफ टेक्निकल चेंज बट ऑन गुड हार्वेस्ट। अच्छी हार्वेस्ट होगी तो सामान मिल जाएगा, लेकिन इंस्टीट्यूशनल चेंज नहीं आ रहा है जिसकी वजह से स्टेग्नेशन आने लगी या नेगेटिव ट्रेंड आ गए मार्केट में। स्कॉलर्स आर ऑफ द ओपिनियन दैट पोलिटिकल इंस्टेबिलिटी, ओवर डिपेंडेंस ऑन रेमिटेंसिस
एंड वोलेटाइल परफॉर्मेंस ऑफ एग्रीकल्चर सेक्टर की वजह से ये फेलियर्स रहे। प्राइवेट सेक्टर भी कुछ खास परफॉर्म नहीं कर पाया। पोस्ट रिफॉर्म पीरियड 1988 की सक्सेस। ड्यूरिंग द लास्ट फ्यू ईयर्स पाकिस्तान हैज रिकवर्ड इट्स इकोनॉमिक ग्रोथ एंड हैज बीन सस्टेनिंग द डिपेंडेंस ऑन फॉरन लोन्स हैज डिक्रीज्ड। इन 2015-16 द एनुअल प्लान 2016-17 रिपोर्ट्स दैट द जीडीपी रजिस्टर्ड अ ग्रोथ ऑफ 4.7% हाईएस्ट व्हेन कंपेयर्ड टू द प्रीवियस 8 ईयर्स। व्हाइल एग्रीकल्चर रिकॉर्डेड ग्रोथ रेट far from satisfactory level, industrial and service sectors grew at 6.8 and 5.7% respectively. Many macroeconomic indicators also began to show stable and positive trends. Ab read karenge aage pre-reform period ke failures India ke. Ye wale bete hum already discuss kar chuke hain apne chapter 3 mein bhi. Clear hai ji? Same hai. Ab post-reform period jo hamare paas failures aur success hai uski baat karte hain. एज अ मेजोरिटी ऑफ इट्स पीपल स्टिल डिपेंड ऑन एग्रीकल्चर, इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो अभी भी लैक कर रहा है। चाहे स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बढ़ गया लेकिन आज भी 25% ऑफ पॉपुलेशन, दैट इज 1/5 ऑफ द पॉपुलेशन, लिव्स बिलो पॉवर्टी लाइन। इंडिया इज इन एन अटेम्प्ट टू प्राइवेटाइज देयर पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस, हैज फेल्ड टू यूज द मार्केट मैकेनिज्म टू क्रिएट एडिशनल सोशल एंड इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज। सोशल सिक्योरिटी भी नहीं आई रूरल एरियाज में। राइट, पोस्ट रिफॉर्म पीरियड की सक्सेस। इन इंडिया विद डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशंस परफॉर्म्ड मॉडरेटली बेटर, टेक्नोलॉजी इंक्रीज इन फॉरेन एक्सचेंज रेट, इंडिया एक फेवरेट इन्वेस्टमेंट डेस्टिनेशन है वर्ल्ड की और इंफ्रास्ट्रक्चर बेटर है। बेटा दिस इज अ सेक्शन ऑफ लेट अस रिकैपिटुलेट, एक एक्सरसाइज है, आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। यू कैन पॉज द वीडियो एंड सॉल्व इट, देन आई विल डिस्प्ले द आंसर्स आल्सो। राइट, ये इसके आंसर्स हैं। थैंक यू एंड हैव अ नाइस डे।